क्या जानता है तू मेरे बारे में? हाँ, क्या जानता है? ये जो मैं दिन रात मेहनत कर रहा हूं ना, ये काम कोई पकोड़ा बनाना जितना आसान नहीं है, टाइम लगता है। और जिस दिन मैं कामयाब हुआ ना, उस दिन मेरी तरक्की शोर मचाएगी। एक बात बताओ मेरे भाई, मुझे किसी के मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे माँ बाप ने संस्कारों के साथ साथ हालातों से कैसे लड़ना है ये भी ढंग से सिखाया है। देर से आऊंगा, लेकिन ये असली तरक्की किसे कहते हैं ये तुम सबको बताऊंगा। क्या जानता है तू मेरे बारे में? हाँ, क्या जानता है?